हम बनाएंगे आज कंपोस्ट, वो भी घर पे। सिंपली आज हमने ले लिया है किचन वेस्ट, जो भी फुल वीक का किचन वेस्ट था एक पॉट में रख दिया है हमने। उसके ऊपर थोड़ी सी हम मिट्टी डाल के उसको कवर कर लेंगे और उसे छोड़ देंगे हम कुछ दिनों के लिए कंपोस्ट तैयार होने के लिए। वो डिकम्पोज होगा अपने आप एंड वो तैयार हो जाएगा। इसके बाद आप इसके ऊपर आप कोई प्लांट लगा सकते हैं या फिर वही कंपोस्ट आप निकाल के दूसरे प्लांट्स में डाल सकते हैं। ये सब पूरा प्रोसेस है बिना कोई मेस का, बिना कोई स्मेल का, बहुत ही इजी प्रोसेस है। आप